ते बर्तमान जो सूचना मिली बंगोपसागर सृष्टि होता लघुचाप क्षेत्रटी एक सुस्पष्ट लघुचाप क्षेत्र में परिणत होती आसंता 24 घंटा मध्य यह पश्चिम उत्तर पश्चिम दिग हो कहुच्छी प्रभाव में राज्य में आज और आसंता काली विस्तृत वर्षार आकलन कर विशेषकर दक्षिण ओडिशार अधिक वर्षा हो कहुच्छी आसंता 30 तारिख पर्यंत राज्य में मत्स्यजीवी मानक समुद्र भितर को न जावाक बारण कर तेज आज कोरापुट नवरंगपुर गंजाम गजपति कलाहांडी कंधमाल नयगढ़ खोर्धा और पुरी आदि जिले में बिजुली घड़घड़ी सहित वर्षा होपे उपकूल और संलग्न जिला गुड़िक बिजुली घड़घड़ी होवार संभावना रही एणु समस्त जिला येलो वार्निंग जारी कर सेपरि आसंता कोरापुट मालकानगिरी नवरंगपुर रायगड़ा गंजाम और गजपति जिले में प्रबल वर्षा होपे एसह सारा ओडिशार वर्षार संभावना येलो वार्निंग जारी कर आसंता 5 दिन पर्यंत राज्य में पाणीपाग स्थिति लगी रही पूर्वानुमान कर आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र तेज बर्तमान जो सूचना मिली बंगोपसागर सृष्टि होता लघुचाप क्षेत्रटी एक सुस्पष्ट लघुचाप क्षेत्र में परिणत होती आसंता 24 घंटा मध्य यह पश्चिम उत्तर पश्चिम दिग हो कहुच्छी प्रभाव में राज्य में आज और आसंता काली विस्तृत वर्षार आकलन कर विशेषकर दक्षिण ओडिशार अधिक वर्षा हो कहुच्छी आसंता 30 तारिख पर्यंत राज्य में मत्स्यजीवी मानक समुद्र भितर को न जावाक बारण कर तेज आज कोरापुट नवरंगपुर गंजाम गजपति कलाहांडी कंधमाल नयगढ़ खोर्धा और पुरी आदि जिले में बिजुली घड़घड़ी सहित वर्षा होपे उपकूल और संलग्न जिला गुड़िक बिजुली घड़घड़ी होवार संभावना रही एणु समस्त जिला येलो वार्निंग जारी कर सेपरि आसंता काली कोरापुट मालकानगिरी नवरंगपुर रायगड़ा गंजाम और गजपति जिले में प्रबल वर्षा होपे एसह सारा ओडिशार वर्षार संभावना येलो वार्निंग जारी कर आसंता 5 दिन पर्यंत राज्य में पाणीपाग स्थिति लगी रही पूर्वानुमान कर आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र तेज बर्तमान जो सूचना मिली बंगोपसागर सृष्टि होता लघुचाप क्षेत्रटी एक सुस्पष्ट लघुचाप क्षेत्र में परिणत होती आसंता 24 घंटा मध्य यह पश्चिम उत्तर पश्चिम दिग हो कहुच्छी प्रभाव में राज्य में आज और आसंता काली विस्तृत वर्षार आकलन कर विशेषकर दक्षिण ओडिशार अधिक वर्षा हो कहुच्छी आसंता 30 तारिख पर्यंत राज्य में मत्स्यजीवी मानक समुद्र भितर को न जावाक बारण कर तेज आज कोरापुट नवरंगपुर गंजाम गजपति कलाहांडी कंधमाल नयगढ़ खोर्धा और पुरी आदि जिले में बिजुली घड़घड़ी सहित वर्षा होपे उपकूल और संलग्न जिला गुड़िक बिजुली घड़घड़ी होवार संभावना रही एणु